मार के कऽ देला हौ गौआ हौ। हर राजा सब, हर राजा सब, हर राजा केना मारि देला हमरा बेटा के हौ। खुटौना में एक युवक जिनकी उम्र 25 वर्ष बताई जा रही है, जिनका शव गांव के चौरी में पाई जाती है और इसको लेकर के लोगों में काफी आक्रोश है। तो वहीं आप देख सकते हैं कि परिजनों का क्या हाल है, जहां एक तरफ मां रो रही है तो दूसरी तरफ दादी रो रही है, काकी रो रही है, गांव के अन्य औरत भी इस घटना को लेकर के मर्माहत है। इस घटना को लेकर के जिस प्रकार से परिवार वालों का आरोप है कि उनके पड़ोसी द्वारा इस घटना को अंजाम दिया गया है, तो आइए इस खबर के संदर्भ में विशेष जानकारी हम देते हैं। है वहीं आपको बता दें कि इस गांव में जैसे ही शव मिलने की खबर मिली है तो वहीं लोगों की भीड़ काफी इकट्ठा हो गई है। तो वहीं आपको बता दें कि मोहम्मद इसराइल नाम के युवक जिनकी उम्र 25 वर्ष बताई जाती है, जो शमसुल हक के पुत्र हैं, उनकी हत्या कर दी गई है। तो वहीं आपको बता दें कि मृतक की माता कमरुन खातून ने बताई कि मंगलवार शाम नमाज के बाद रोजा खोलकर वह अपने पड़ोसी के दरवाजे पर बैठकर बातचीत कर रहा था, लेकिन कुछ देर बाद अचानक आंधी तूफान आने के कारण अपने अपने घरों में दुबके रहे। आंधी खत्म होने के बाद जब मोहम्मद शमसुल को फोन किया गया, मोहम्मद शमसुल को फोन किया गया तो वो फोन नहीं उठाए, रिंग होता रहा, लेकिन फोन नहीं उठाने पर परिजनों को आशंका हुई। इसी दरमियान उनको खोजने के लिए दर बदर भटकते रहे, लेकिन रात भर खोजने के बावजूद भी शमसुल नहीं मिले। तब लोगों को अधिक आशंका हो गई कि आखिर शमसुल गए कहाँ। मिली जानकारी के अनुसार मामला जमीनी विवाद को लेकर हत्या की आशंका जताई जा रही है। हम अखन नहि जेबऽ, हम खाइते छी, चलो ने आबै छी। तऽ खा कऽ आ प्लेट आओर राखि देलकै आ जे गंजी गर्दनमे लपटालियै से लऽ कऽ आ पेन्हलकै। तऽ हम कहलियै कि दैया गै बाबा दी कतहु जाइ छौ? तऽ हमर पोती एतबीटा छै, तऽ कहै छै कि बाबा गौ बाबा कतहु जाइ छी? तऽ कहलकै हँ आबै छी हम, कतहु जाइ छी? तऽ दादी कहै छै रुपैआ दै लए, दूधवालीके देतै 100 रुपैआ दही। तऽ कहै छै नहि एखन कहलकै नहि छै। तऽ कहै छै हँ हँ छै, ले छै दादीके दही। 100 रुपैआ देलकै। तऽ ई लए कऽ हमर पोती हमरा देलक, रहलै दादी बाबा देलको रुपैआ। तऽ हम केलियै कि खा लेलियै, भनसा भात केने रहियै, खा लेलियै एते अवतारी आ सब चीज घरमे सैंत देलियै आ कहलियै दूध लए जाइ छी। तऽ हमर पोती कानऽ लगलै आ अन्धेरा छै एहिठिनसँ ओकरे घर लऽ जैतियै दूध लए। तऽ कहलियै अन्धेरामे केना हम बच्चाके लऽ कऽ जायब? तऽ हम अपना जेठका जाउतके कहलियै कि बौआ मोबाइल दही कनि बच्चा खेलक तऽ हम जेबै। तऽ नहि बड़ी काल ई मोबाइल लऽ लै छै। हम कहलियै लेतै ने तऽ हम लए लेबै, आबै छी। तऽ जाबऽ गेलियै जे हम तऽ पश्चिम भरसँ पू मुँहे चन्दर गोइत रहै बैठल आ पू भरसँ पश्चिम मुँहे हमर बेटा रहै बैठल। ओहि देवालसँ फूलक गाछसँ हियाके हम देखै छियै आ चन्दर गोतिके बहुरिया जे छै से एतेक टा गिलासमे पानि देलकै कि जहर देलकै से तऽ मालिक जानै कि ओकर शरीर जानै, से ओ चन्दर गोतिके देलकै। तऽ हम कहलियै आब अपन गपशप करै छै। हम ओहिसँ टहलि कऽ हम कहलियै बच्चो हमरा कानत, चलि गेलियै किशन ओकरा लिअ संजय गोते जा दूध लए लेलियै। हम आपस भेलियै, जा ओतबीमे आपस भेलियै तऽ बौ नहि बौए छै ने चन्दरे छै कोइ नहि छै आ ओकर भनसिया दुआरपर छै ठाढ़ भेल, ठाढ़ भेल। तऽ हम ओहिसँ एलियै तऽ फेर दूध हम घरमे राखि देलियै आ बाल्टीनमे पानि नहि रखलियै। पानि लए आनै छी दुआर डीपसँ तब बच्चाके लेबै आ दूध औंट लेबै। तऽ पानि लऽ कऽ गेलियै तऽ पानि लऽ जैतियै तऽ पोखरिमे बौआ भेट गेलै ओकर बाप। तऽ कहलियै यै कतऽ गेल छलियै अहाँ? कभी दिन राति कॉल से नहि सुनलियै बौआ, आखिर गेलियै ओकरा दुआरपर गेल छलैए, अहाँ कतऽ गेलियै? तऽ कहै छै कहाँ कहलकै हमरा। तऽ कहलियै अहाँके कहत तब जेबै, से अखन दुआरपर नहि यऽ, कतऽ ने गेलै। केकरा पर आरोप लगबै छै अहाँ सब? हम अपराध लगबै छियै चन्दर गोति पर आ किशन गोति पर। के छियै? गोति छै। कतऽ घर भेल ओकर? ओ साइडेमे घर छै। साइडमे। कोन चीज लऽ के अहाँ आरके विवाद चलै छलै? जमीनके लऽ कऽ। जमीन कते दिन से? साल भरि से। साल भरि से। केना घटना भेलै कुछ बता सकै छी? हम नहि छलियै। कुछ नहि बता सकै। हम घटना भेलै झगड़ा बात होइ छलै, बलू हौद खुनबै तऽ ओ कहाँ ने कहै छलै बलू हौद खुना देबो हमर जमीन छै। तऽ ई सब बारेमे अहिना हल्ला फसाद नहिए भेलै, अहिना बाते बात चलै छलै। तब कहलकै ठीक छै हौदमे तोहर जमीन जाइ छै ने तऽ नापी जोखी करा ले। तऽ कहलकै अच्छा ठीक छै नापी जोखी करा ले, अखनी हौद नहि बनबऽ देबो। तऽ आब की भेल नहि भेल काल्हि खुमा नहि बुझलियै।